एक पार्क में बैठकर मैं कुछ सोच में पड़ा हुआ था कि अचानक मुझे किसी के हंसने की आवाज़ आई। मैंने देखा कि एक आदमी जो है वो अनजाने लोगों से भी बात करके हंस रहा है और उन्हें भी हंसा रहा है। मैं किसी गहरी सोच में था तो मुझे बड़ा बुरा लगा और मैंने उनसे मजाकिया अंदाज में बोला कि आप हंसते बहुत हैं। तो उन्होंने कहा कि इंसान को हमेशा हंसते रहना चाहिए, हंसना बहुत ज़रूरी है क्योंकि इससे बड़ी दौलत कुछ भी नहीं। फिर मैं अपने विचारों में खो गया और अचानक मेरी नज़र फिर उन पे पड़ी तो मैंने देखा कि उनकी आंखें जो हैं वो भीगी हुई हैं। मैंने उनसे कहा कि अभी क्या हो गया सर आपको, और मेरी बात बुरी लगी आपको तो माफ़ी चाहूँगा मैं। उन्होंने कहा कि नहीं नहीं, मुझे आपकी बात बुरी नहीं लगी। मैं ये सोच रहा हूँ कि न जाने कितने साल मैंने गंवा दिए दूसरों के लिए, कभी हंसा ही नहीं। और आज जब कैंसर के तीसरे स्टेज पे हूँ, मौत के करीब अपने आप को महसूस कर रहा हूँ, तो जिंदगी को जीने की कोशिश कर रहा हूँ, एंजॉय करने की कोशिश कर रहा हूँ। लेकिन तब मैंने क्यों नहीं किया ये कोशिश? पता तो मुझे तब भी था कि मौत एक ना एक दिन आनी है, क्योंकि मौत सबसे बड़ी सच्चाई है। बस आज मुझे मौत करीब लग रही है। इस बात को सुनकर मैंने सोचा कि यार कितना सही बात बोल रहे हैं ये। फिर मैंने उनको बोला कि हंसने वालों को कभी कुछ नहीं होता, बड़ी से बड़ी बीमारियां खत्म होते देखी हैं मैंने, आपको भी कुछ नहीं होगा। जिंदगी इसी का नाम है, इसलिए खुद के लिए जीना भी बहुत जरूरी है वक्त रहते, क्योंकि ये जिंदगी ना मिलेगी दोबारा।